हनुमान जी के इस मंदिर से रात को आती है रहस्यमयी आवाजें। हरियाणा के अंबाला में मौजूद है 200 साल पुराना पंचमुखी हनुमान जी का मंदिर, जहां रात के समय राम नाम जपने और खड़ाऊ की आवाजें आती है। साथ ही मंदिर में सो रहे पुजारी की चारपाई भी अक्सर रात में हिलने लगती है, लेकिन दिखाई कोई भी नहीं देता है। इसी वजह से लंबे समय से इस मंदिर में कोई भी पुजारी नहीं है। कहते हैं यहाँ रामकिशन दास महाराज को साक्षात भगवान हनुमान जी के दर्शन हुए थे। जो भी भक्त रामकिशन दास जी के पास जाता, उन्हें वो बस इतना ही कहते थे कि कर लो, जिन्हें दर्शन करने हैं, बजरंगबली यहीं पर विराजमान है। एक बार यहाँ किसी परिवार के अलग अलग लोगों को आवाजें सुनाई दी, मानो कोई राम नाम का जाप कर रहा है, लेकिन उन्होंने वहां जाकर देखा तो कोई भी नहीं था। इस मंदिर में हनुमान जी को 11 किलो का मीठे रोट का भोग लगता है। दोस्तों कमेंट में वहीं जय बजरंगबली लिखकर इस चैनल को सब्सक्राइब करना, जो हनुमान जी में सच्चा विश्वास रखते हैं।